हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। इस वीडियो में मैं आपको एक ख़ास घरेलू काढ़ा बनाना सिखाऊंगी, जिसमें है तुलसी पत्ती, अजवाइन, अदरक, गुड़, काली मिर्च, नमक और चाय पत्ती। इसको हम 4 कप पानी में पकाएंगे, जिसको हम पका के 2 कप करेंगे। इसको 10 से 15 मिनट तक पकाना है अच्छे से, लो फ्लेम पे। ये देखिए अच्छे से पक रहा है। इस काढ़े से ना सर्दी, खांसी, गले की खराश, गैस और पाचन की समस्या बहुत फ़ायदेमंद है। एक बार ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में बताएं कैसा बना और किस किस को अच्छा लगा। सर्दी तो 1 से 2 दिन में ही सही हो जाता है इसको पीने से। तो फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए हमारा काढ़ा बनके तैयार हो गया है।